उनके लिए है जिनके पास किया स्पोर्टेज गाड़ी है। सबसे पहले तो फॉल्ट आता है एसी का, ये कि एक साइड पे हवा कूल और एक साइड पे गर्म। उस दौरान आपकी गाड़ी के अंदर मसला तो ये आ गया कि एसी की गैस लीक हो गई है, और एसी की गैस लीक होने की वजह कि इस गाड़ी का कूलिंग कॉइल जो इवेपोरेटर होता है वो लीक हो जाता है, और उसके लिए डैशबोर्ड खोलना पड़ता है। मेन जो वीडियो मेरी है ना बनाने की वजह, वो भी मैं आपको बताता हूँ, दिखाता हूँ। मसला ये कि इस गाड़ी की गैस लीक हो गई है, फिर इसका ये डैशबोर्ड खुलता है, डैशबोर्ड खुल के जो कोयल है वो रिप्लेस हो जाता है। लेकिन कोयल चेंज करवाने के बाद जब ये डैशबोर्ड फिट करते हैं ना, तो एक आपको आवाज़ आती है, उस आवाज़ का किसी को पता नहीं चलता ये आवाज़ कैसी है, कहाँ से आ रही है, कौन सी आवाज़। जैसे ही आप ये हवा को जब ऐसे मूव करते हैं यहाँ से, तो आपको यहाँ से एक आवाज़ आती है अजीब सी, जैसे मोटर आवाज़ कर रही है, जैसे कुछ चीज़ रगड़ खा रही है। कैसी आवाज़, ये देखें, ये देख रहे हैं, ये देखें, ये जैसे इसको हम मूव करते हैं ऐसे, और यह आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। पहले नहीं आती, जब एसी का काम करवाते हैं फिर ये आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ आने की वजह मैं आपको बताऊं क्या है। वजह ये है कि आप डैशबोर्ड खुलवाते हैं, डैशबोर्ड में से आवाज़ नहीं आती, ये आवाज़ आती है जो कि आप चाइना का कूलिंग कॉइल जो कि लीक हो जाता है ना, कूलिंग कॉइल जहाँ से गैस लीक हो जाती है, जिसको कूलिंग कॉइल या वाइब्रेटर या फ्रीज़र बोलते हैं, वो रिप्लेस करवाते हैं तो वो लगवाते हैं चाइना। वो चाइना में और जेन्युइन में फ़र्क है, क्योंकि जो जेन्युइन है उसकी जो नाली फिंसें होती हैं तकरीबन 31 है, और आप जो चाइना का लगाते हैं उसकी फिंसें तकरीबन 37-38 हैं, वो ज़्यादा है। लेकिन वो मोटर की जगह पे उसकी नारी आ जाती है, तो आप जब मोटर को मूव करवाते हैं तो वो मोटर रगड़ खाती है, जैसे ये कूलिंग का पड़ा हुआ है ना, यह ऐसे रगड़ खाती है तो आपको आवाज़ आती है। मैं फिर आपको कह रहा हूँ कि आप चेक कर लें कौन सी आवाज़ है। इसको मैं जैसे ही करूँगा आपको आवाज़ एक आएगी, गौर कीजिएगा। ये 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 देख रहे हैं, ये एक आवाज़ आती है और बहुत डिस्टर्ब करती है, बहुत डिस्टर्ब। तो आप जब भी कूलिंग का रिप्लेस करवाएं तो मैं तो अपने सब भाइयों को यही कहूँगा कि आप सबसे पहले जो कोयल है वो जेन्युइन ही डलवाएं। अगर आप जेन्युइन का डलवा लेते हैं तो ये एक आवाज़ आपको आएगी, तो आप फिर इशू ना करें। अगर इशू है तो वो सिर्फ कोयल का, अगर आप कोयल जेन्युइन यूज़ करेंगे तो आपको ये आवाज़ नहीं आएगी। क्योंकि इस वजह से मैं 1-2 दफ़ा डैशबोर्ड खोल चुका हूँ, मेरा मसला हल नहीं हुआ। तो आप भी अपनी गाड़ी का बार बार डैशबोर्ड ना खुलवाएं। फिर जाके एक बंदा मेरे पास आया, उसने कहा कि भाई मुझे ये आवाज़ नहीं चाहिए, मेरी गाड़ी का मसला हल करो। फिर मैंने वो कोयल जो चाइना का लगाया था वो उतार के ओरिजिनल जेन्युइन लगवाया और डैशबोर्ड मुकम्मल किया। उसके बाद ये नहीं आया, इसमें फॉल्ट नहीं आया, इसमें आवाज़ नहीं आई। तो ये चीज़ है। तो अगर आपके पास किया स्पोर्टेज है, एसी का इशू आ जाता है, तो अगर आप प्रॉपर तरीके से काम करवाना चाहते हैं, जैसे ये गाड़ी भी मेरे पास आई है और आप इस तरह भी देख सकते, ये गाड़ी भी खड़ी है, इन गाड़ियों का भी काम हो रहा है एसी का, और पीछे भी माशाल्लाह काफ़ी गाड़ी खड़ी है। तो आपके भाई की जो वर्कशॉप है वो गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं, AFAQ आफाक कादिसी के नाम से। वहाँ आपको हमारी पिन लोकेशन एड्रेस मुकम्मल मिलेगा। फिर भी मैं अपने भाई को बता देता हूँ, मेरी लोकेशन है जौहर टाउन, लाहौर जौहर टाउन PIA रोड। अगर आप किसी दूर से आते हैं, कहीं दूर से शहर से आते हैं, तो आपने कार लॉक करने के बगैर नहीं आना है, कार करनी है मुझे, फिर आना है। अगर लाहौर से आना चाहते हैं, कॉल करें या व्हाट्सएप पे मैसेज करें, टाइम लें, सुबह आएँ, एक दिन बाद आपको आना पड़ेगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।